ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਕਾਰ, ਸਲਾਮ ਅਦਾਬ। ਮੈਂ ਭਾਈ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਕਪੂਰੀ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਯਮੁਨਾਨਗਰ, ਹਰਿਆਣਾ, ਇੰਡੀਆ। ਆਜ 19 ਦਸੰਬਰ 2021 ਹੈ। ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਕੀ ਘਟਨਾ 18 ਦਸੰਬਰ 2021 ਕੀ ਜੋ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਹੋਈ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ, ਉਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਥਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਐਸੀ ਹੀ ਘਟਨਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ 2018 ਮੈਂ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਬਾਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸੇ ਜੋ ਹਿਸਾਰਕੋ ਰੋਡ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਕਾ ਵਹਾਂ ਪੇ ਲਗਾ ਹੁਆ ਹੈ ਬੈਰੀਅਰ, ਤੋ ਵਹਾਂ ਪੇ ਇੱਕ ਸੜਕ ਜਾਤੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਕੋ, ਛੋਟਾ ਸਾ ਕਲੋਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪੇ। ਤੋ ਮੈਂ ਵਹਾਂ ਕਿਸੀ ਭੋਗ ਪੇ ਗਿਆ ਹੁਆ ਥਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਵਹਾਂ ਪੇ ਜਬ ਭੋਗ ਪੜ ਰਿਹਾ ਥਾ, ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਥਾ ਅਰਦਾਸੀਆ ਸਿੰਘ, ਤੋ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਆਇਆ, ਸਿਰ ਪਰ ਰੁਮਾਲ ਬੰਧਾ ਹੁਆ ਥਾ, ਬੜੇ ਅਦਬ ਸੇ ਉਸਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਾ, ਔਰ ਜੋ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਸਕੇ ਪਾਸ ਬਿਲਕੁਲ ਬੜੀ ਅਦਬ ਸੇ ਉਸਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਾ। ਆ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਹੁਆ ਵਹਾਂ ਪੇ ਸ਼ਸਤਰ ਜੋ ਥੇ, ਕਿਰਪਾਨੇ, ਕਈ ਕਿਰਪਾਨੇ, 5-7 ਕਿਰਪਾਨੇ ਜੋ ਥੀ, ਉਹ ਨੰਗੀ ਲੇਆਊਟ ਕੀ ਹੋਈ ਥੀ, ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਥੀ ਅੱਗੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਅੱਗੇ। ਤੋ ਵਹਾਂ ਪੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਆਰਾਮ ਸੇ ਆਇਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਭੀੜ ਬਹੁਤ ਥੀ, ਸੰਗਤ ਬਹੁਤ ਖੜੀ ਥੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ। ਆ ਕੇ ਉਸਨੇ ਕਿਰਪਾਨ ਉਠਾਈ ਔਰ ਸਿੱਧੀ ਸੰਗਤ ਕੀ ਤਰਫ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਪੜਾ ਵੋ ਵਾਪਸ, ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਸ ਮੈਂ ਥਾ ਵੋ। ਮੈਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਜੱਫੀ ਡਾਲਤਾ ਹਾਂ ਵੀ ਤੋ ਇਹ ਕਿਰਪਾਨ ਮਾਰੇਗਾ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ, ਕਿਸੇ ਔਰ ਕੋ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਭੀੜ ਥੀ, ਅਗਰ ਜੇ ਐਸੇ ਲਗਾਏਗਾ ਤੋ 2-4 ਆਦਮੀ ਕੋ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ। ਤੋ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸੇ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਕੇ ਆ ਗਏ। ਮੈਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਸਕੋ ਪਿੱਛੇ ਸੇ ਪਕੜਤਾ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਮਾਰੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਭੀੜ ਥੀ, ਅਗਰ ਉਹ ਵੈਸੇ ਵੀ ਲਹਿਰਾ ਦਿੱਤਾ 2-4 ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵੋ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਗੇ ਗਿਆ ਤੋ ਜੋ ਜਿਸਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੈਂ ਹਮ ਗਏ ਥੇ ਜੋ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਜੀ ਥੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੀ ਥੇ ਵੋ। ਮੈਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਬੋਲਾ ਇਸਕੋ ਪਕੜੋ ਜਾਂ ਇਸਕਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰੋ ਜਾ ਕੇ ਨੀਚੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮ 2 ਮੰਜ਼ਲੀ ਪੇ ਥੇ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਥਾ ਵਾ ਹਮ 2 ਮੰਜ਼ਲੀ ਪੇ। ਤੋ ਜਬ ਨੀਚੇ ਗਿਆ ਵੋ ਤੋ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਥੀ ਕੋਈ ਰੋਡ ਪੇ ਜਾ ਰਹੀ ਥੀ, ਉਸਕੀ ਤਰਫ ਉਸਨੇ ਉਹ ਤਲਵਾਰ ਕੋ ਕੀਆ, ਸਾਹਮਣੇ ਕੀਆ ਉਸਕੋ ਮਾਰਨੇ ਲਗਾ। ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਇੱਕ ਵਹਾਂ ਪੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਥਾ ਵੋ ਨੀਚੇ ਜੋ ਲੰਗਰ ਮੇਂ ਥਾ, ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਹੈ ਨੀਚੇ, ਤੋ ਉਹ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਉਸਕੋ ਪਕੜ ਲਿਆ, ਤਲਵਾਰ ਉਸਕੀ ਪਕੜ ਲਈ। ਤੋ ਉੱਪਰ ਲੈ ਆਏ, ਤਬ ਤੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਥਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਔਰ ਮੈਂ ਆਗੇ ਆ ਗਿਆ ਥਾ, ਸੰਗਤ ਜੋ ਥੀ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਥੀ, ਜਬ ਮੈਂ ਗੇਟ ਪਾਸ ਕੀਆ ਉੱਪਰ ਸੇ ਨੀਚੇ ਆ ਕੇ, ਤੋ ਉਹ ਬੜਾ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨ ਥਾ, ਬੜਾ ਹੱਟਾ ਕੱਟਾ, ਔਰ ਉਹ ਹੰਸ ਰਹੇ ਥੇ ਦੋਨੋਂ, ਔਰ ਉਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਪੇ ਕਿੱਕ ਮਾਰਨੇ ਵਾਲਾ ਥਾ। ਤੋ ਮੈਨੇ ਜਾ ਕੇ ਉਸਕੋ ਪੁੱਛਾ ਗਿਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਉਸਕੋ ਜਾਤੇ ਹੀ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਤ ਕਹੀ ਕਿ ਤੇਰੀ ਇਤਨੀ ਕੈਸੇ ਹਿੰਮਤ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਤੂੰ ਪੂਰੀ ਸੰਗਤ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਤੂੰ ਕਿਰਪਾਨ ਉਠਾ ਰਿਹਾ। ਤੋ ਮੈਨੇ ਉਸਕੇ ਮੂੰਹ ਪੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮੁੱਕਾ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਮਾਰ ਦਿਆ ਔਰ ਉਸਕਾ ਮੈਨੇ ਕਾਰਨਰ ਪਕੜ ਲਿਆ। ਤੋ ਜਬ ਤੱਕ ਉਹ ਸੰਭਲਦਾ, ਮੈਨੇ ਉਸਕੋ ਪਕੜਾ, ਉਤਾਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਸੇ, ਔਰ ਜਬ ਤੱਕ ਮੈਂ ਉਸਕੋ ਉਤਾਰ ਕੇ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਲੈ ਚਲੇਂਗੇ ਆਪਕੋ। ਇਤਨੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਸਿੰਘ ਆ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੈਸੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਮਾਰਪੀਟ ਦੇਖੀ, ਐਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਐਸੇ ਨਜ਼ਾਰਾ ਥਾ ਉਹਨਾਂ ਕਾ, ਮਾਰਪੀਟ, ਨੌਜਵਾਨ ਥੇ ਵੋ ਵੀ ਮਾਰਪੀਟ ਕਰਨੇ ਲੱਗੇ, ਇੱਧਰ ਸੇ ਉੱਧਰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੁਆ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਮਰ ਜਾਏਗਾ ਯਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਜੀ ਆਪ ਇੱਕ ਤਰਫ ਹਟ ਜਾਏ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਰਫ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਪਿਟਾਈ ਕੀ ਉਸਕੀ, ਤੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਵਹਾਂ ਪੇ ਉਸਕੀ ਮਾਂ ਔਰ ਉਸਕਾ ਭਾਈ ਵਗੈਰਾ ਆ ਗਏ। ਤੋ ਮੈਂ ਵਹਾਂ ਸੇ ਜਬ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੱਕ ਤਰਫ ਹੁਆ ਤੋ ਮੁਝੇ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਮਿਲਾ ਵਹਾਂ ਪੇ, ਉਸਨੇ ਬਤਾਇਆ ਜੀ ਇਹ ਯਹਾਂ ਕਾ ਜੋ ਕਲੋਨੀ ਕਾ 10 ਨੰਬਰੀ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੈ, ਅਭੀ ਛੁੱਟ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ ਜੇਲ ਸੇ, ਚਿੱਟਾ ਵਗੈਰਾ ਵੇਚਦਾ, ਨਸ਼ਾ ਵਗੈਰਾ ਵੇਚਦਾ ਹੈ, 3 ਮਹੀਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਆਇਆ ਘਰ ਪੇ, ਔਰ 15 ਦਿਨ ਹੋਏ ਇਸਕੋ ਆਏ ਹੋਏ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਭਾਈ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਆਦਮੀ ਕਿਸ ਰੰਗਤ ਕਾ। ਤੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਜਬ ਪੁਲਿਸ ਉਸਕੋ ਅਧਮਰਾ ਕਰ ਦਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਖੜਕਾ ਦਿਆ ਉਸਕੋ, ਫਿਰ ਜਬ ਦੂਸਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆਏ ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਕਰ ਦਿਆ ਉਸਕਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਇਹ ਥਾ ਕਿ ਉਸਕਾ ਕਹੀਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਚੋਟ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਕਿ ਉਹ ਮਰ ਜਾਤਾ। ਤੋ ਪੁਲਿਸ ਆਈ, ਉਹਨਾਂ CCTV ਕੈਮਰੇ ਦੇਖੇ, ਤੋ ਉਸਕੀ ਵਾਕਿਆ ਗਲਤੀ ਥੀ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮ ਤੋ ਆ ਗਏ ਵਹਾਂ ਸੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਰ ਥਾ, ਤੋ ਉਸਕਾ ਕਿਆ ਬਣਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਜੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ ਮੈਨੇ ਕਹਾਣੀ ਦੇਖੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਇਹ ਬਹੁਤ ਟ੍ਰੇਨਡ ਆਦਮੀ ਥਾ, ਇਹ ਇਸੀ ਮੋਟਿਵ ਕੇ ਲਈ ਇਹ ਗਿਆ ਹੁਆ ਥਾ, ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਅਕੇਲਾ ਇਤਨੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਤਨੀ ਸੰਗਤ ਕੇ ਬੀਚ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਵੈਸੇ ਕਰੇ, ਵੈਲ ਟ੍ਰੇਨਡ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਔਰ ਵੀ ਕੋਈ ਹੋਗੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਅੰਦਰ ਸੰਗਤ ਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਖੜੇ ਹੋ, ਔਰ ਜਾਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ, ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਹੋਗੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਤੋ ਚਲੋ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰੇਗੀ, ਔਰ ਵੀ ਜਲਦੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰੇਗੀ।
तो मेरा सिख भाइयों से एक अनुरोध है। मैं पहले भी 2018 में मैंने एक वीडियो डाला था कि हमारा दिखावा बहुत है। हम क्या करते हैं, शस्त्र लेआउट किया हमने, कृपाने खुली छोड़ दी, गुरुद्वारा साहब के आगे कर दिया और कोई हिफाजत नहीं है, और हम आगे पीछे फिर रहे हैं, दूध कहीं फिर रहे हैं। वही मैं कई गुरुद्वारा साहब में जाके बोलता हूँ लोगों को कि आपने हथियार लेआउट कर दिए, इसकी कोई सुरक्षा नहीं आपके पास, आप बाहर न जा रहे हैं, कोई बदमाश आदमी ये आपका हथियार उठा के आपके मुकाबले करेगा, आप तो खाली हाथ हैं, आप तो आगे पीछे फिर रहे हैं, तो आपका क्या हालत होगा। तो अभी ये जो नौजवान था और कुछ ना करता, अगर ये कुरपान है इसकी खुली होती ये जरूर कुछ ना कुछ करता, इसमें कोई शक नहीं है। और इसी तरह से मैं गुरुद्वारा साहिबान के जितने भी लोग हैं जो कृपाने वगैरह लेआउट करते हैं, शस्त्र लेआउट करते हैं, तो वो ठीक नहीं है। अभी माहौल ऐसा है कि आप या तो सुरक्षा कीजिए उनके हथियारों की, जैसे कृपान है, खंडे हैं और भी कई रॉड हैं, कई तीर हैं, वो जो शस्त्र काम आ सकता है, तो वो आप लेआउट करते हैं, ठीक है, श्रद्धा है हमारी, हम लेआउट करते हैं, पूजा भी करते हैं शस्त्रों की, लेकिन हमें उसका करना भी है, सुरक्षा भी करना है, आदमी तैनात कर रहे हैं। और मैंने देखा मेरे ये जैसे रह रहा साहब चल रहा था शाम को, और इसमें ये इसने भेद भी किया और ये आया, और इसी तरह से मैं, मेरे को याद आई कि जब हम अरदास में खड़े थे, आपको पता है हिलता कोई नहीं है, बोलता कोई नहीं अरदास में, और बहुत गौर से सुनते हैं ये पाठ भी जो था अरदास हो रही थी, इसमें बड़ा गौर से सुनते हैं लोग, और इसी तरह का नजायज फायदा लोग उठा लेते हैं। तो इसीलिए सबसे पहली सावधानी तो हमारी अपनी होनी चाहिए कि हम जहाँ लेआउट करते हैं उनको हम सुरक्षा प्रदान करें शस्त्रों को। अगर हम जैसे बंदूक है और कोई ऐसा सामान है हम अगर लापरवाही से छोड़ देंगे तो जो बदमाश आदमी तो फायदा उठाएंगे। दूसरी बात, हमने ये तो देखिए इतना अमृतसर साहब का इतना बड़ा गुरुद्वारा है और इतने वहाँ सुरक्षा का प्रबंध है, वहाँ यह हादसा हो सकता है जहाँ छोटे छोटे गाँव में गुरुद्वारे हैं, पाँच पाँच सात सात गुरुद्वारे बना दिए, मोहल्ले मोहल्ले में गुरुद्वारे बना दिए, जाति के ऊपर गुरुद्वारे आपने बना दिए, सुरक्षा का कोई प्रबंध नहीं है। और ये धार्मिक कोई भी हो धर्म, अगर उसके पवित्र ग्रंथों को छेड़ा जाएगा, बेअदबी की जाएगी, तो कुदरती है कि वो लोग गुस्से में तो आएंगे, गुस्से में आएंगे तो काम खराब ही होगा। मुझे याद आ रहा है कि सन 1947 के अंदर जब ये गड़बड़ शुरू हुई पार्टी हुआ, उससे पहले ऐसी बेअदबी शुरू हो गई थी, कोई कुरान जो कुरान शरीफ की है उनके अंक जो है वो फाड़ कर फेंक रहा है, कोई गुरु साहब उसकी बेअदबी कर रहा है, इसी तरह से ये शरारती लोग करते रहते हैं। लेकिन हमारा भी तो इंतजाम है कि हम सुरक्षा प्रदान करें, हम पूरा चौकसी रखें, और जहाँ जहाँ भी हमारा गुरुद्वारा साहब हम वहाँ पैरा भी रखें, बदमाश आदमियों का हम जरूर ख्याल रखें। और एक मैं और बात मुझे याद आ रही है, मैं एक और बात बता दूँ, कई बार ऐसा होता है कि ये भी बहुत सुनने वाली कहानियाँ, ये भी 2015 के लगभग बात है, एक तंबू साहब गुरुद्वारा है कपाल मोचन, वहाँ पे हरियाणा में, तो वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यमुनानगर में, वहाँ पे स्टेट लेवल का गुरु नानक साहब जी का जो प्रकाश उत्सव है वो मनाया जाता है, स्टेट लेवल का मेला होता है, उसमें बहुत दूर दूर से लोग आते हैं। तो मैं वहाँ पे स्टेट सेक्रेटरी रहता हूँ चार पाँच दिन के लिए, जब ये वहाँ पे अखंड पाठ साहब जी शुरू होते हैं, तो मैंने देखा मेले में कुछ लोग बीड़ी पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, वो संगत के बाहर खड़े हो गए, तो मुझे बहुत ऐश आया, मैंने एक दो बार तो लोगों की पिटाई की, लेकिन जब मैं दो तीन दिन देखा ऐसे ही, तो मैंने सोचा कि इनसे पूछा तो ये क्या बात है, क्यों ऐसा कर रहे हैं। तो मैंने आधी पकड़ा, जो बीड़ी पी रहा था, सिगरेट पी रहा था, उसको पकड़ा, मैंने बड़े आराम से उससे बात की, तो पहले तो मैं भाषा से समझ गया उसको कि ये पंजाबी और हरियाणवी तो है नहीं, बाहर की स्टेट का है। मैंने उसको बड़े प्यार से पूछा, मैंने कहा भाई आपको पता नहीं है कि गुरुद्वारे का नियम क्या है, यहाँ पे तंबाकू का सेवन नहीं करना। उसने बहुत आराम से बोला मेरे को, जी मेरे को पता नहीं, मैं पहली बार आया हूँ, मेरे को गुरुद्वारे का पता नहीं। मुझे फिर यहाँ एक बात अपनी याद आ गई, मैं कभी असम और बंगाल के दौरे पर गया, तो मैंने वहाँ पर अच्छे अच्छे आदमियों से मिलता था, तो वो लोग बड़ा सजा के सिगरेट और माचिस पान का बीड़ा ये बड़ा सजा के मेरे आगे कर देते थे। मैं उनको बोलता था भाई मैं सिख हूँ, मैं इसको हाथ नहीं लगा सकता, मैं इसको सेवन नहीं करता, तो आप मेरे आगे क्यों करते हैं। उन्होंने बोला जी आपके जो ड्राइवर वगैरह इधर आते हैं और कई सिख लोग हैं, पगड़ियाँ बांधी होती हैं, तो वो सारा कुछ करते हैं ये लोग, और इसलिए हम पेश करते हैं, हमारा रीति रिवाज है ये। मैं कहा सिखों के आगे मत करो, हम नहीं इसको इस्तेमाल करते।
तो ऐसे ही होता है कि जहाँ पे हम बहुत दमगजे मार देते हैं कि हमारा इतना प्रचार है, सिखी का इतना प्रचार है, बाहर की स्टेट्स में कई तो हमारे बदमाश लोग जो है वो सिख स्वरूप धरा हुआ उन्होंने, वो जर्दा भी लगाते हैं, वो बीड़ियां सिगरेटें भी पीते हैं, बाहर तो लोग वो यही समझेगा सिखों का यही होगा काम, उनको पता नहीं होता हमारे रीति रिवाज, हमारा जो श्रद्धा है, हमारा जो रहत बजाता है, उनको नहीं पता होता। कई बार ऐसे भी जान आदमी फंस जाते हैं, तो हमें उनसे जो खास करके बीड़ी सिगरेट वाले जो ऐसे आदमी हैं उनसे हमें पहले पूछताछ कर लेना चाहिए कि क्यों भाई तू कैसे है, पता लग जाता है। अगर कोई बदमाश आदमी जान के भूल के कर रहा है उसका पता लग जाता है, अगर कोई अनजान आदमी बहुत ही ढीला ढाला सा और जाति टाइप आदमी है, हो सकता है वो उसको ना पता हो हमारा रहत मर्यादा क्या है, तो उसके पूछ प्रतीत कर लेनी चाहिए। और अगर बदमाश आदमी जानबूझ के कर रहा था उसको सजा भी होनी चाहिए। तो इसलिए मेरे कहने का मकसद आज ये था कि ये जो घटनाएं बेअदबी की बढ़ रही है ये अच्छी नहीं है, हमें भी चौकस होना पड़ेगा, हमें भी देखभाल रखनी पड़ेगी। अभी ये ठीक है, सिख धर्म में चारों दरवाजे खुले हैं, दरबार साहब के कोई भी आए कोई जाए, किसी जात पात का वह नहीं है। लेकिन आज कल पहली बात तो यह है कि विश्वास जो है हमारा उठ गया है, हमें यही पहचाननी है कि कौन आदमी खराब है कौन ठीक है। अब ये जो लड़का जो 18 दिसंबर को जो घटना हुई है दरबार साहब में, तो ये लड़का 20-22-25 साल के लगभग है, तो वेल ट्रेंड आदमी है, और जो आदमी इतना कर सकता उसको कूदते देखिए, उसको कैसे उसने कूदा है, उसको जंगल में कूदा है, और जाकर उसने हथियार पे जो शस्त्र रखा हुआ था, तलवार रखी हुई थी उसी पे जाकर उसने हाथ डाला है। कितनी हिम्मत है उसकी, इतनी संगत को होते हो, उसको पता था कि मैं पकड़ा जाऊंगा, तो ये हो सकता है उसको पता हो ना हो कि मैं मारा जाऊंगा, ये हो सकता है ना पता हो, उसको ये होगा पुलिस को दे देंगे, पुलिस छोड़ देगी या कुछ धराएं लग जाएगी, जमान तो हो जाएगी, तो इसके पीछे कुछ साजिश है या क्या है, ये तो एजेंसियों का काम है। हमारा काम यह है कि हम अपने जहाँ भी गुरुद्वारा है, श्री गुरु ग्रंथ साहब प्रकाश है, या कोई भी धार्मिक स्थान है, आजकल ये सिर्फ गुरुद्वारे की और दरबार साहब की बात नहीं रहेगी, आजकल तो मैं हर एक धर्म का बोलूंगा, मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वारा है, चर्च है, कोई भी है, तो अपने अपने धार्मिक स्थान का हमें आप पहरा देना पड़ेगा, हमें आप उसकी सुरक्षा करनी पड़ेगी, लोगों के ऊपर हमें आप निगाह रखनी पड़ेगी। ये जो CCTV कैमरे लगा दिए इनसे काम नहीं चलता, ये तो बाद की बातें होती है कि पकड़ना है कैसे है, कैसे है, कैसे है, लेकिन मौके के ऊपर जब वो वारदात करके निकल गया आदमी, तो फिर तो पकड़ते रहिए आप, लंबे प्रोसेस हो जाते हैं। इसीलिए मेरा निवेदन ये है कि कोई भी धार्मिक स्थान है, चाहे चर्च है, गुरुद्वारा साहब है, मंदिर है, मस्जिद है, कुछ भी धार्मिक स्थान है, और पवित्र जो हमारे ग्रंथ साहिबान है, हमें आप भी उनका ख्याल रखना पड़ेगा, और जो बदमाश आदमी है इनके ऊपर भी ख्याल रखना पड़ेगा, ताकि ये हादसे ना हो, और हमारा सौहार्द जो है आपस में समाज का वो ताना बाना हमारा ना उलझे। इसलिए मैं ये निवेदन है मेरा, और ये हर एक आदमी का हमारा फर्ज हो जाता है कि हम साथ में रहें। नमस्कार।